भारत ने जुमरात के रोज़ पाकिस्तान से मुतालबा किया कि वो मुल्क की पार्लियामेंट के जरिए मंजूर किए जाने वाले उस बिल में कोताहियों को दूर करे जो जासूस में मलूस होने के इल्ज़ाम में सजाए मौत पाने वाले हिंदुस्तानी शहरी कुलभूषण जाधव को उसकी सजा के खिलाफ अपील करने की इजाज़त देगी बैन अवी अदालताफ जायजा और दोबारा गौर दो हज़ार बीस का बिल पाकिस्तान के कौमी असम्बली या पार्लियामेंट के एवान जारीन से दस जून को मंजूर किया था इस बिल का जो अभी तक सेनेट या एवान बाला की मंजूरी नहीं मिली है का मकसद कौनसलर रसाई को यकीनी बनाना है बैन अवी इंसाफ आई के फैसले के मुताबिक जाधव को उनकी सजाए मौत पर रोक और उनकी सजा पर नज़रसानी का मुतालबा किया गया वजारत खारजा के तर्जुमान अरिंदम बागची ने हफ़्तावार ब्रीफिंग में बताया कि पाकिस्तान को बिल में मौजूद कोताहीियों को दूर करने और आई के मुकम्मल फ़ैसले पर अमल करने के लिए मुनासिब इकदाम करने की ज़रूरत है बागची ने कहा कि पाकिस्तान की कौमी असम्बली के जरिए मंजूर करदा बिल इसकी तमाम कोताहीियों के साथ एक सबक ऑर्डीनेंस को कानून में तश्कील देता है उन्होंने मजीद कहा यह जाधव के मामले पर मौसर जायजा लेने और परौर फिक्र करने की सहूलत के लिए कोई मशीनरी तश्ल नहीं देता जैसा कि आई सी जे के फैसले के तहत लाजमी है उन्होंने निशानदेही की कि आई ने यह फैसला दिया है कि जाधव तक कौंसलर रसाई न देने की वजह से पाकिस्तान अपनी बैनवा जिम्मेदारियों की खिलाफ वर्जी कर रहा है